देखो मेरे सामीन हो, मेरे सुनने वालों और मेरे इन वीडियो पर लाइक करने वालों, इनको दवाओं को, ये बहुत बेहतरीन दवा हैं देसी जड़ी बूटियों से। इनका कोई ऐसा नुकसान भी नहीं है, आप इनको लेते रहोगे। ये एक बूटी हम डाल रहे हैं जो बांसा है जंगल का, इसको बांसा भी कहते हैं, अड़ूसा भी कहते हैं। ये एक मशहूर बूटी है, भारत और पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में पैदा होती है। इसके पौधा 1-1.5 गज तक ऊंचा होता है। ज़्यादातर जड़ से कई शाखें निकल कर ऊपर की तरफ बढ़ती हैं। पत्ते आम के पत्तों से मिलते जुलते लेकिन उनसे नरम और नाजुक होते हैं। फूल सफ़ेद रंग के आते हैं। इनके नीचे की टोटी के हिस्से में हल्की सी मिठास होती है। शहद की मक्खियाँ इस मिठास को जमा करके शहद बनाती हैं। बांसा बज़ाहिर एक बेकार बूटी नज़र आती है, लेकिन कुदरत ने इसको फेफड़ों के इमराज, खांसी, दमा और सिल व दिक को दूर करने की खासियत दी है। ये बलगम को खारिज करके फेफड़ों को पाक साफ करती और दफ़ाए ताफुन और कातिल जरासीम है, यानी जरासीमों को कत्ल कर देती है। जो इसके कीटाणु वो से होते हैं वो इनको ख़त्म कर देती है। दफ़ाए ताफुन और कातिल जरासीम है, इसलिए काली खांसी व सिल जैसे इमराज में खुसूसियत से फ़ायदा पहुंचाती है। बांसा के पत्ते 7 अदद यानी 7 पत्ते लेकर 1 पाव पानी में जोश देकर यानी उबाल कर छान कर शहद 2 तोला यानी 20 ग्राम शहद मिलाकर पिलाएं। खांसी और दमा सिल में मुफीद है, बुखार भी इससे दूर हो जाता है। खांसी है, दमा है, बुखार है, इससे मतलब एक काढ़ा बनाने हैं इसका, और काढ़ा इसका मतलब 7 पत्ते लें और 7 पत्तों को उबाल लें। ये बांसा के ही पत्ते हैं, ये हमने लिए हैं, ये बांसा के पत्ते हैं। इसमें से थोड़ा सा ले लें, देखिए इतना सा, ये 7 पत्ते हो जाएंगे, ये 7 पत्ते हो जाएंगे। ये इतना सा ले लें और काढ़ा बनाने और शहद मिला कर के 20 ग्राम इसको पिएं। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार ये सब चीज़ इससे दूर हो जाएगी। देखिए ये 7 पत्ते हो जाते हैं इसमें। ये हमने बांसा के पत्ते सुखा लिए हैं और गीला भी हम आपको दिखाएंगे। ये सुखा लिए हैं, ये पत्ते देख लो, ये सुखा लिए हैं। वो जो है 250 ग्राम बांसा, दूसरा इसमें है, दूसरा इसका नुस्खा है 250 ग्राम बांसा या अड़ूसा के नाम से किराना स्टोर से यानी पंसारी की दुकान से लाकर इसमें थोड़ा पानी के छींटे मारकर कढ़ाई में डालकर हल्की आंच से इसको सूजी की तरह भूनें, जैसे सूजी को भूनते हैं। जब ये थोड़ी काली काली हो जाए उतार कर छान कर इसका पाउडर सा बना लें, और जब कभी बुखार, नज़ला, ज़ुकाम हो तो इसको भी ले सकते हैं। ये जो है बहुत बेहतरीन एक राख सी बन जाती है, काली काली सी, जलने न दें, बिल्कुल जलने ना दें, काली काली सी हो जाए, भाई पीस करके रख लें किसी डब्बे में। और ये बेहतरीन, आपको ज़रा सा ले लें इसमें से, मतलब एक 5 ग्राम की फकड़ी ले लें पानी से, और ये आपके नज़ला ज़ुकाम को यही ख़त्म कर देगी। क्या मिनट होगी देख।